दोस्तों जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ वो मेथड एंड्रॉइड 12 में भी वर्क करेगा और एंड्रॉइड 13 में भी वर्क करेगा और एंड्रॉइड 14 में भी वर्क करेगा। तो वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो थोड़ा भी स्किप ना करें। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है और उसके बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारे फ़ोन में गूगल अकाउंट लगा हुआ है। तो वीडियो को ध्यान से देखें। तो आप ये देख सकते हो हमारा फ़ोन यहाँ पे लॉक मांग रहा है, ये आप देख सकते हो। तो आपको सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप ये देख सकते हो हमारा फ़ोन यहाँ पे गूगल अकाउंट मांग रहा है, ये आप देख सकते हो। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो थोड़ा भी स्किप ना करें। अगर आपका फ़ोन भी इस तरीके से गूगल अकाउंट मांग रहा है तो वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो थोड़ा भी स्किप ना करें। तो आपको दोस्तों सिंपल से बैक आ जाना है और बैक आने के बाद में आपको अपने इमरजेंसी पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक कोड बताने वाला हूँ। दोस्तों जो कोड मैं आपको बताने वाला हूँ उस कोड को आपको अच्छे से देख के यहाँ पे डायल करना है, ठीक है। जो कोड मैं आपको बताने वाला हूँ उस कोड को आपको थोड़ा सा मिस नहीं करना है। तो आपको यहाँ पे डायल, आपको सिंपल से क्या करना है, आपको अपने इमरजेंसी पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे डायल करना है स्टार हैच डबल वन डबल थ्री 576852929144 स्टार है। दोस्तों आपको यहाँ पे ये कोड डायल करना है। इस कोड को मैं आपको दिखा देता हूँ। इस कोड को आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। और इस कोड को दोस्तों आपको यहाँ पे डायल करने के बाद में सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको बैक आना है और फिर आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको दोस्तों क्या करना है, फिर आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है, फिर ओके पे क्लिक करना है और फिर आपको सिंपल से स्टार्ट पे क्लिक करना है। फिर एग्री करें, फिर एग्री, फिर इस पर क्लिक करें, फिर एग्री। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको ऐड नेटवर्क पर क्लिक करना है और फिर आपको जो सेटिंग दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको क्या करना है, फिर आपको सबसे पहले नीचे आना है और आपको जो ये दिखाई दे रहा है रिसेट टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग, इस पर क्लिक करना है और रिसेट कीबोर्ड सेटिंग, फिर इस पर क्लिक करना है और फिर इसको रिसेट करना है। फिर इसको भी दोस्तों आपको एक दफ़ा इरेज कर देना है और फिर आपको बैक आना है और बैक आने के बाद में फिर आपको लैंग्वेज पे क्लिक करना है, फिर थ्री डॉट पे क्लिक करें फिर चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करें। उसके बाद में आपको जो दोस्तों तीर दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों इसको कंप्लीट होने के बाद में फिर आपको क्या करना है, फिर आपको मैनेज पे क्लिक करना है और फिर मैनेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करना है। फिर आपको नीचे आना है। आपको दोस्तों आपको जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करना है। फिर आपको इस पर क्लिक करना है और फिर आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको ऊपर आ जाना है और ऊपर आने के बाद में आपको यहाँ क्या करना है, आपको इसको ऑफ कर देना है। और इसको ऑफ करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको जो दिखाई दे रहा है इंग्लिश यूएस, इसको ऑन कर देना है और फिर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और फिर चेक फॉर अपडेट पर क्लिक करना है। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको दोस्तों इसको ऑन कर देना है, इंग्लिश यूएस को, और फिर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, फिर इस पर क्लिक करना है। फिर आपको दोस्तों बैक करना है
और बैक आने के बाद में फिर आपको इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद में फिर आपको क्या करना है, इसको भी ऑन कर देना है। और इसको ऑन करने के बाद में इसको ऑन करने के बाद दोस्तों आप फिर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखते रहें। फिर आपको दोस्तों इसको भी ऑन कर देना है। अब आपको क्या करना है, फिर आपको बैक आना है। और बैक आने के बाद में फिर आपको दोस्तों जो रिसेट टू डिफ़ॉल्ट दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। और फिर आपको दोस्तों सिर्फ इसको एक दफ़ा रीसेट करना है, सिर्फ इसको। दोस्तों जो आपको ये दिखाई दे रहा है रिसेट कीबोर्ड सेटिंग, इसको आपको रीसेट नहीं करना है। इसको इसको दोस्तों आपको रीसेट नहीं करना है, सिर्फ आपको इसको रीसेट करना है। और इसको रीसेट करने के बाद में फिर आपको बैक आना है। और बैक आने के बाद में फिर आपको क्या करना है, फिर आपको सिर्फ सिंपल से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपको दोस्तों डोंट कॉपी पे क्लिक करना है। तो दोस्तों हमारे फ़ोन में जो FRP लॉक था वो अनलॉक हो चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे वीडियो को स्पीड थोड़ा तेज़ कर देता हूँ। तो दोस्तों अभी देख सकते हो हमारे फ़ोन में जो FRP लॉक था वो अनलॉक हो चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके भी ज़रूर बताएं हमारी वीडियो कैसी लगी।